तो आज मैं आ गया हूँ रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर। आज मेरी बाइक की 3rd सर्विस थी तो मेरे को वो करवानी है। इन्होंने पहले ही मेरी अपॉइंटमेंट बुक कर दी थी 12 बजे तक, तो मैं आ गया। आज यहीं पर लगा दूँ? आज फ्री है कि भीड़ है? हाँ सही है। आज मंडे इसलिए इतनी भीड़ लग नहीं रही। तो मेरी बाइक चेक होने गई थी, अब देखते हैं क्या बताते हैं ये, क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या क्या नहीं है इसमें। 3rd सर्विस है। ये है वेटिंग एरिया यहाँ का। तो मैं आ गया हूँ शुभी को लेके सर्विस सेंटर। मैं बोर हो रहा था, मैं सोचा चल शुभी को बुला लेता हूँ। और शुभी मज़ा आ रहे हैं अब बैठ के। 2 घंटे बिठाया मेरे को उसने। थोड़ा सा ही और काम है, फिर उसके बाद निकल जाएंगे। वो हो रही है मेरी बाइक इसके ब्लू के पीछे, जो भैया बैठे हुए। शुभी ने सर्विस कॉस्ट बताइए 2700 रुपये, सही है ना? सही है 30 सर्विस की है ना? अब ये भैया जा रहे हैं रोड टेस्ट पे, अब देख के आएंगे और फिर उसके बाद वॉश होगी, फिर बिलिंग कराते हैं हम। तो हो गई हमारी बाइक की सर्विस, वॉशिंग भी साथ में हुई है। बिल दिखाइए शुभी, कितना हुआ बिल? और इसमें क्या क्या चीज़ है? सर्विस किट, एक सर्विस किट हो गई, चेन ल्यूब्रिकेशन हो गया, इंजन ऑयल हो गया, और ये ब्रेक पैड हो गए, और क्या था? एयर फिल्टर। एयर फिल्टर हो गया। इसके हो गए 2360 रुपये। तो उतने में हमारी हुई है 3rd सर्विस। अब बाकी हम चला के टेस्ट करते हैं, उसके बाद रिव्यू देते हैं।